हे फूडीज, मैं नीतू शुक्ला और फूडी शुडी में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आम का सीज़न है और हम सभी को आम बहुत पसंद है, चाहे हम किसी भी रूप में खाएं आम को, चाहे वो मैंगो आइसक्रीम हो या मैंगो शेक हो। तो आज हम बनाने वाले हैं मैंगो आइसक्रीम। रेसिपी को देखने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जब भी फूडी शुडी ऑनलाइन आए आपको पता चल जाए। तो चलिए ये मैंगो आइसक्रीम बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंगो आइसक्रीम बनाने के लिए मैंने लिया 1 लीटर दूध और आधा आम का टुकड़ा जिसको छोटे टुकड़ों में काट लिया है, थोड़ी सी चीनी, कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं जो छोटे छोटे काट लिए जैसे बादाम और पिस्ता, और यहाँ मैंने 2 आम का जो गुदा होता है मिक्सी में पीस लिया है। बस अब हमें क्या करना है, गैस को ऑन करना है और दूध को उबलने के लिए रख देना है। या मैंने ऑलरेडी एक बार दूध को उबाला हुआ है, अगर आप कच्चा दूध यूज़ कर रहे हैं तो उसे भी आप ऐसे ही उबाल सकते हैं। और ये देखिए दूध में उबाल आ गया है। जैसे ही दूध में उबाल आएगा गैस का फ्लेम सिम कर देंगे और एक चमचे की मदद से इसे चला लेंगे और फिर से हमें गैस का फ्लेम हाई करना है। और जैसे ही दूध में उबाल आएगा वैसे ही हम गैस का फ्लेम सिम कर देंगे और दोबारा से चमचे की मदद से दूध को चला लेंगे। बेसिकली हमें क्या करना है, जो दूध की कंसिस्टेंसी है उसे गाढ़ा करना है। जैसे कि हमने यहाँ पे लिया है 1 लीटर दूध, तो इसको हमें इतना गाढ़ा करना है कि ये 350 से लेके 400 मिलीलीटर तक रह जाए, यानी 35 to 40% जो है दूध का वो रह जाए। तो हमें इसको इतना गाढ़ा करना है। तो बस इसी प्रोसेस को हम फॉलो करते रहेंगे। और ये देखिए इसी तरह मेरा जो दूध है ये आधा हो चुका है। इसको हम ऐसे ही चलाते रहेंगे। आप चाहें तो ये प्रोसेस सिर्फ सिम फ्लेम पे भी कर सकते हैं कि सिम फ्लेम पे अपना दूध छोड़ दिया और वो जो है खदकता रहेगा अपने आप, और बीच बीच में इसको चलाते रहिए। और ये देखिए ये मेरा दूध जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है, तो बस मुझे इतना ही गाढ़ा चाहिए था। और ये देखिए दूध गाढ़ा होने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें मीठा डालेंगे यानी चीनी डालेंगे। यहाँ मैंने चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली डाली है, यानी आधी कटोरी। आप इसका लेवल कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और जैसे ही इसमें चीनी घुल जाएगी, ये देखिए चीनी भी अच्छे से घुल गई है, वैसे ही हम इसको एक बार चलाकर गैस का फ्लेम जो है वो ऑफ़ कर देंगे और दूध को ठंडा होने के लिए रख देंगे, यानी रूम टेम्परेचर पर आने के लिए रख देंगे। और ये देखिए ये जो दूध है वो रूम टेम्परेचर पर आ गया है। इसको एक बार चला लें। इसमें जो मलाई आई थी उसको अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। और जो अब हमने ये 2 आम का गूदा लिया था उसको इसमें डाल लेंगे और दूध और आम को इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो मिक्स करने के लिए मैंने ये विस्कर लिया है। आप चाहें तो चमचे से भी कर सकते हैं, बट चमचे से अच्छे से मिक्स नहीं होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे विस्कर का यूज़ किया है। और ये देखिए ये दूध और आम अच्छे से मिक्स हो गया है। और जो मैंगो आइसक्रीम है उसको जमाने के लिए हमें एक एयर टाइट कंटेनर चाहिए। ये देखिए मेरे पास एक आइसक्रीम का डब्बा रखा हुआ था तो मैं इसमें जमा रही हूँ। आप चाहें तो किसी और कंटेनर में भी आइसक्रीम को जमा सकते हैं। बस इस डब्बे में अब मैं इस जो हमने मिक्सचर तैयार किया है इसको डाल देंगे और अब डब्बे का जो ढक्कन है वो लगाकर इसे 3 से 4 घंटे के लिए फ्रीज़ होने के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। 3 से 4 घंटे के बाद हम अपनी आइसक्रीम को बाहर निकालेंगे। ये अभी तक पूरी तरह नहीं जमी है और हमें इसे पूरी तरह जमाना भी नहीं था, बस थोड़ा बहुत जमाना था ताकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो और भी गाढ़ी सी हो जाए। बस अब हमें एक चम्मच की मदद से इस आइसक्रीम को मिक्स कर देना है और अब हम इसमें डाल देंगे ये आम के टुकड़े। ये आम के टुकड़े जो हैं हम जब आइसक्रीम काट के खाएंगे तो इनके बीच बीच में आएंगे। और यहाँ जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिए थे कुछ ड्राई फ्रूट्स जो हैं इसमें डाल देंगे। ये देखिए आधे ड्राई फ्रूट्स मैंने डाले हैं और बिल्कुल हल्के हाथों से चमचे की मदद से इसे मिक्स करेंगे। और अब जो हमारे ड्राई फ्रूट्स बच गए हैं इनको मैं आइसक्रीम के ऊपर से लगा दूंगी। आप चाहें तो यहाँ पर काजू या फिर चिरौंजी भी डाल सकते हैं। यहाँ बस मैंने पिस्ता और बादाम लिया है और ये देखिए ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश भी कर दिया है मैंने। बस अब फिर से हम ढक्कन लगाकर आइसक्रीम को अच्छे से फ्रीज़ होने के लिए रखेंगे। और ये देखिए जो हमारा मिक्सचर है कितना अच्छा लग रहा है दिखने में। बस ये देखिए मैंने डब्बे का ढक्कन लगा दिया है और अब इसको पूरी रात हम लोग छोड़ देंगे फ्रीज़र में। और ये देखिए पूरी रात फ्रीज़र में इसको मैंने छोड़ दिया था और ये मैंगो आइसक्रीम जो है हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसे एक शार्प नाइफ़ से आप काटिए, सर्व कीजिए और मैंगो आइसक्रीम को एंजॉय कीजिए। और लीजिए ये मैंने मैंगो आइसक्रीम को एक
शार्प नाइफ की मदद से इसे काट दिया है। शेप पर ध्यान मत दीजिए, बट ये खाने में बहुत ही यम्मी है। और ये देखिए जो हमने आम के टुकड़े डाले थे इसके बीच में दिखाई दे रहे हैं, ये भी खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं आइसक्रीम में। तो बस आप भी बनाइए इस यम्मी मैंगो आइसक्रीम को, जो कि बनने में बहुत ही आसान है और खाने में उतनी ही यम्मी है। अगर आपको ये ईज़ी से मैंगो रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें। और अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें।